ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਸੁਨੇਹਾ ਸੁਨੇਹਾ ਪਿਸਤੌਲ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਡੈਡੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਠੀਕ ਆ ਕੰਮ ਭੱਜ ਰਿਹਾ ਜਲਦੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕਰ बेटे तेरे डैडी कहाँ? मैं देखूं कहाँ अंदर लुक रहा होगा साला झूठ भी तो बोलना लोग किस तरह की एक झूठ इतने बोलांगे तेरा डैडी कहाँ तेरा डैडी तो किस पे नहीं जा इनका तू करे चल मैंने दिखा ओ भाई जब लोन ले जब तो देखते नहीं थम इब किस देनी है कि लुका बैठ गया तो बाहर आ मैनू किस्त चाहिए आज बाहर आ जल्दी इब किस्त भरनी है कि तो लुका बैठा बैठा मैं क्या सफाइयां यार बाहर चल कल्ला कहां देता है बाहर आ नहीं तो किसी का चुका मैं किस्त